إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله أما بعد فإن خير الكلام كلام الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار بزرگان محترم نوجوانان اسلام عزیز بچوں اللہ تبارک و تعالی نے انسان کی ہدایت کے لیے اس کی رہنمائی کے لیے ایک عظیم الشان کتاب قرآن مجید کی شکل میں نازل کیا۔ یہ کتاب میرے اور آپ کے لیے رہنمائی کی وہ اونچی معراج ہے کہ اس کے ہوتے ہوئے انسان کو کسی اور ہدایت کے سامان کو تلاش کرنے کی ضرورت نہیں، پھر اس کتاب کو سمجھنے کے لیے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے فرامین اور سلف صالحین کے اقوال، یا سلف صالحین نے جس انداز میں اس کتاب کو سمجھا وہ ساری تفصیلات ہمارے سامنے موجود تھی۔ اس کے ہوتے ہوئے لوگوں کے افکار، لوگوں کے خیالات اور لوگوں کی سوچ کا اس میں کوئی عمل دخل نہیں اور نہ ہونا چاہیے۔ غالباً امام حسن بصری رحمۃ اللہ علیہ فرماتے ہیں کہ اللہ تبارک و تعالی نے جتنی آسمانی کتابیں اس دنیا میں نازل کیا ہے ان ساری آسمانی کتابوں میں انسانیت کے ہدایت کے لیے جو کچھ سامان تھا اس کا نچوڑ اور خلاصہ اللہ تعالی نے قرآن مجید میں بیان کیا۔ پھر اس قرآن مجید کو اللہ تبارک و تعالی نے جو کچھ 30 پاروں میں یا 114 سورتوں میں باتیں بتائی گئی اس کا خلاصہ اور نچوڑ قرآن مجید کے ابتدائی بڑی بڑی سورتوں میں نازل کیا۔ آپ سورہ بقرہ اٹھا کر دیکھیں، سورہ آل عمران، سورہ نساء، اس میں تقریباً ہر قسم کی آیات آپ کو ملے گی۔ پھر ان بڑی سورتوں کا خلاصہ اور نچوڑ اللہ تبارک و تعالی نے سورہ فاتحہ میں رکھ دیا، گویا سورہ فاتحہ پورے قرآن مجید کا نچوڑ ہے۔ اب اس سورہ فاتحہ کا نچوڑ، خلاصہ، ساری آسمانی کتابوں کا نچوڑ اللہ تبارک و تعالی نے سورہ فاتحہ کی درمیانی آیت ایاک نعبد و ایاک نستعین، ہم تیری ہی عبادت کرتے ہیں اور تجھ سے ہی مدد مانگتے ہیں، اس جملے میں بیان کر دیا۔ یہ چھوٹا سا جملہ ہے جس کو میں اور آپ اپنی روزانہ کی 5 وقت کی اگر صرف فرض رکعتوں کو بھی کاؤنٹ کریں تو 17 مرتبہ بندہ اس آیت کو پڑھتا ہے۔ ایاک نعبد و ایاک نستعین، اگر عربی زبان اور عربی لینگویج کے حساب سے دیکھا جائے کہ نعبدک و نستعینک، ہم تیری عبادت کرتے ہیں تجھ سے مدد مانگتے ہیں، یہ جملہ بھی ہو سکتا ہے، لیکن اللہ تعالی یہ نہیں چاہتا کہ یہ کہے کہ ہم تیری عبادت کرتے ہیں تجھ سے مدد مانگتے ہیں،
जी नहीं, अल्लाह ताला फरमा रहा है तेरी ही इबादत करते हैं, तुझसे ही मदद मांगते हैं। फर्क समझ में आ रहा है ही और भी का। मैं बहुत सोचा इस हवाले से कोई मिसाल, अच्छी मिसाल मुझे मिले जिसको मैं समझा सकूं, लेकिन माफ कीजिए एक मिसाल शायद आपको आपके कानों पर गिरा गुजरे, लेकिन बात को समझाने के लिए मैं मजबूर हूं इस मिसाल को देने के लिए। एक औरत है, अपने शौहर से अगर ये कहे कि मैं तुम्हारी ही बीवी हूं, और ये कहे कि मैं तुम्हारी भी बीवी हूं, फर्क समझ में आता है? इंसान की गैरत और उसके अंदर अगर शर्मो हया नाम की चीज हो, इस नुक्ते की वजह से ही और भी में क्या फर्क है, उस वक्त इंसान बिफर जाएगा, बिदक जाएगा अगर वो अपनी बीवी से ये लफ्ज सुने कि मैं तुम्हारी भी बीवी। अल्लाह ही से मदद मांगना और अल्लाह से भी मदद मांगना ये वही माना रखता है, बल्कि अल्लाह उससे ज्यादा गैरतमंद है। शायद एक बीवी को शोहर बर्दाश्त कर ले, लेकिन अल्लाह तबारक व तआला के यहां इस हवाले से बर्दाश्त की कोई गुंजाइश नहीं है। लोग इस हवाले से बड़ा कंफ्यूजन पैदा करने की कोशिश करते हैं कि अल्लाह तबारक व तआला ने अपने आप को, अपने रसूल को मोमिनीन के बारे में कहा ये एक दूसरे के मददगार हैं, मतलब एक दूसरे की मदद लेते हैं। जी हां, इंसानी बिरादरी में अल्लाह ताला ने जो निजाम और सिस्टम रखा है, हम में का कोई किसी की मदद के बगैर जी नहीं सकता, ये एक सिस्टम है। अगर मैं ये कहूं कि मैं अपने काम खुद करूं तो पूरी जिंदगी मेरी गुजरेगी, मैं एक रोटी अपने हाथ की नहीं बना सकता। खेती भी मैं करूं, पिसू भी मैं, उसको बाजार से लेकर मैं ही सब कुछ करूं, जी नहीं। अल्लाह ताला ने एक निजाम बनाया है, अल्लाह ताला ने इंसानों के अंदर एक जज्बा रखा है, कोई कुछ काम कर रहा है, कोई कुछ काम कर रहा है, कोई कुछ काम कर रहा है, और हर एक दूसरे के साथ अपने इस काम को निभाकर पूरी बिरादरी की हम कुछ दो और कुछ लो वाले सिस्टम पर काम करते हैं। यानी मैं, मेरे अंदर जो सलाहियत है, मैं वो सलाहियत मुआशरे को दूं, और मुआशरे में जो अलग अलग लोग हैं, मुझे, मैं बीमार होता हूं डॉक्टर की मदद लेता हूं, मेरा बच्चा है उसको स्कूल में डालना है मैं उस्ताद की मदद लेता हूं, मुझे कोई चीज कपड़ा खरीदना होता है मैं बाजार में जाकर कपड़ा खरीदता हूं। तो ये हर एक दूसरे की मदद, इसको कंफ्यूजन पैदा करने की कोशिश करते हैं कि ये भी तो मदद है, हम दूसरे से मदद लेते हैं। इस मदद का इस्लाम इनकारी नहीं है, इस्लाम इस्तियानत का मतलब क्या होता है इसको समझने की कोशिश कीजिए। इंसान जब किसी मुसीबत में फंसता है, परेशानी में होता है, तो उसको उसके दिलो दिमाग में जो जात, जो हस्ती उसके सामने आती है वो अल्लाह तबारक व तआला की होनी चाहिए। अल्लाह ताला फरमाता है अम्मन युजीबुल मुज़्तर इज़ा दआहु, वो कौन है जो परेशानी में उसको पुकारता है तो उसकी पुकार को सुनता है। यूनुस अलैहिस्सलाम मछली के पेट में परेशान थे, उन्होंने आवाज दी ला इलाहा इल्ला अंत सुभानका इन्नी कुंतु मिनज़्ज़ालिमीन, अल्लाह ने सुन ली। इंसान परेशानी में अगर किसी गैर को पुकारे मदद के लिए, किसी ऐसे इंसान को पुकारे जो उसकी मदद नहीं कर सकता, तो यहां पर हम कहेंगे इस मदद को इस्लाम ने मना किया। आए मैं एक छोटे से चार बल्कि तीन जुमलों में आप याद रखें कि कोई किसी की मदद को कब पुकार सकता है, बुला सकता है, उसको याद रखें।
जिसको भी आप मदद के लिए बुला रहे हैं, पहली बुनियादी शर्त यह है कि वो इंसान जिंदा हो। मुर्दे को आप नहीं बुला सकते, मुर्दे को आप नहीं पुकार सकते, चाहे वो कोई भी हो। एक मरा हुआ इंसान किसी की मदद नहीं कर सकता। बाज लोग कहते हैं क्या अल्लाह के रसूल, जी हां अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का इंतकाल हो चुका है, मैं मदद के लिए अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को नहीं आवाज दे सकता। अगर ये बात होती जो आजकल के लोगों को समझ में आ रही है, तो ये बात हजरत हुसैन रजी अल्लाह तआला अन्हु को क्यों नहीं समझ में आई जब वो मैदान करबला में अपने रिश्तेदारों के साथ परेशान थे, मुश्किलात में थे और दुश्मनों के मद्दे मुकाबिल खड़े थे। उन्होंने अपने प्यारे नाना को क्यों नहीं मदद के लिए पुकारा, क्यों अल्लाह, अगर मान लीजिए उन्होंने पुकारा तो अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अपने इस लख्ते जिगर और अपने इस प्यारे नवासे की मदद क्यों नहीं की। अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम भी, कोई भी इंसान हो, एक मर्तबा उसका इंतकाल हो जाए, आप मैं किसी को उसको मदद के लिए नहीं पुकार सकते। दूसरी शर्त ये कि पहला वो जिंदा हो, दूसरा ये कि वो आपके सामने हो या सामने होने के हुक्म में हो। सामने हो यानी एक बंदा है सामने मेरे खड़ा है, मैं उसको मदद के लिए बुला सकता हूं। कौन सी मदद, वो आगे तीसरी शर्त हम में उसमें बात करेंगे, लेकिन शर्त ये है कि वो इंसान आपके सामने हो। सामने होने के हुक्म में हो यानी मैं कॉल कर किसी को बोलूं भाई मेरा एक्सीडेंट हो गया यार प्लीज आओ मेरी मदद के लिए, तो वो बंदा मुझे मेरे कॉल को अटेंड कर रहा है, मैं डायरेक्ट उससे बात कर रहा हूं, मेरे सामने नहीं है लेकिन मेरे सामने होने के हुक्म में। मेरा कोई रिश्तेदार मान लीजिए गल्फ में रहता है, मैं उससे कहता हूं यार मैं कर्जों में परेशान हूं, मेरे लिए कुछ पैसा भेजो, मैं उसको एक खत लिखता हूं, वो खत उसके हाथ में है, गोया मैं उसके सामने होने के हुक्म में हूं। पहली चीज जिंदा हो, दूसरी चीज सामने हो या सामने होने के हुक्म में, तीसरी चीज वो चीज देने की कुदरत रखता हो। मैं किसी को मदद के लिए पुकारूं तो वो इंसान मेरी मदद करने की ताकत कुव्वत रखता हो। मैं डॉक्टर के पास जाकर कहूं ये जिंदा भी है मेरे सामने भी है, और मैं कहूं कि डॉक्टर साहब मुझे शिफा दो, डॉक्टर का काम शिफा देना नहीं है, डॉक्टर का काम इलाज करना है, उसकी दवा देना है, शिफा देना अल्लाह के हाथ में। एक बे औलाद इंसान जाकर डॉक्टर के पास ये कहे कि ये डॉक्टर साहब जिंदा हैं, ये डॉक्टर साहब मेरे सामने हैं, डॉक्टर साहब मुझे औलाद दीजिए, ये डॉक्टर का काम नहीं है। उससे मैं वो चीज मांगू जो वो दे सकता है। बसा औकात इंसानी जिंदगी में ही या इंसानी अफराद में भी दो किस्म के लोग हो सकते हैं। मान लीजिए एक बंदा तैरने के लिए छलांग लगाता है, नहर में नदी में जाता है, वहां पर बाहर खड़ा इंसान उसको मदद के लिए पुकारता है, वो खुद तैरना नहीं जानता, उसको पुकार सकता है वो ये समझकर कि शायद जानता हो या ना जानता हो, इसमें कोई हर्ज नहीं है। लेकिन जो चीज इंसान नहीं दे सकता उसको उस काम के लिए मदद के लिए पुकारना ये शिर्क में शामिल है। दूसरी बात, जब इंसान किसी को पुकारता है तो हमारे पास आमतौर पर लोग ये कहते हैं कि हम डायरेक्ट अल्लाह तबारक व ताला से नहीं मांग सकते, बीच में वसीले और वास्ते की जरूरत चाहिए। भाई हर जगह वास्ते और वसीले की जरूरत तो नहीं पड़ती है। अभी आपने अजान सुना, अजान के बाद बहुत सारे लोगों ने यह दुआ पढ़ी होगी, पहले तो दरूद पढ़ा होगा अल्लाहुम्मा सल्ली अला मुहम्मद या अल्लाहुम्मा रब्ब हाज़िहि दावा, दुआ पढ़ा ना, क्या कहा आपने अल्लाहुम्मा का मतलब क्या हुआ, ए अल्लाह, मतलब आपने डायरेक्ट कांटेक्ट किया या बीच में किसी को आपने लिया।
आपने डायरेक्ट किया ना, अरे भाई इस मर्तबा अगर अल्लाह डायरेक्ट आप उससे कांटेक्ट कर सकते हैं तो हर बार अल्लाह से आप डायरेक्ट कांटेक्ट कर सकते हैं, बल्कि डायरेक्ट ही कांटेक्ट करना चाहिए, आपको बीच में वास्ते और वसीले की जरूरत नहीं है। अजीब बात है, एक जिंदा रब को पुकारने के लिए मैं मुर्दों का वास्ता और वसीला लूं, और उसमें भी मान लीजिए, मैं एक मिसाल से बात को समझाना चाहता हूं। हमारे कितने ऐसे भाई हैं जो जहालत की वजह से, ना इल्मी की वजह से, या मिसगाइड किए जाने की वजह से दरबारों पर जाते हैं, मुल्लाओं के पास जाते हैं, मजारों पर जाते हैं, और वहां जाकर वो वास्ता और वसीले से अपने लिए कुछ मांगते हैं। दिल्ली में एक मशहूर व मारूफ मजार है, क्या नाम है, निजामुद्दीन औलिया रहमतुल्लाही अलैह। हमको नहीं पता उनके बारे में, लेकिन लोग कहते हैं कि वो बड़े नेक थे, मुत्तकी थे। खैर, अगर वो नेक मुत्तकी रहे हैं तो मेरा और आपका फर्ज बनता है कि हम उनके लिए दुआया कलिमा करें। पिछले कुछ सालों पहले हमारे एक सदर थे इंडिया के, APG अब्दुल कलाम साहब। जब भी कोई मेहमान आता तो वो उसको लेकर वहां जाते, मेहमान के साथ ये भी वहां होते, वहां जाकर वास्ता वसीला जो कुछ वो करते। हमारे सदर साहब सिर्फ दो जबानें जानते थे, एक तमिल, दूसरा इंग्लिश, तीसरी जबान उनको नहीं आती। निजामुद्दीन साहब ये आज से 600-700 साल पहले के, ना उन्हें इंग्लिश आती थी ना उन्हें तमिल आती थी। अब जिस जबान में इन्होंने सिफारिश किया होगा, वास्ता और वसीला मांगा होगा, जिंदगी में अगर उनसे इन दो जबानों में मांगा जाता तब भी वो जवाब नहीं देते। अब मरने के बाद वो जबान जिसको वो सिरे से जानते नहीं है, उन्हें या तो फारसी आती थी या तो अरबी आती थी। APG अब्दुल कलाम को न फारसी आती थी न अरबी आती थी। अब जितने लोग वहां जाकर इन जबानों में उनसे मांगते हैं, बताएं उन्हें कौन सी जबान आती। एक जिंदा इंसान, एक वली, मान लीजिए एक जिंदा वली, अगर उसके सामने दो लोग बैक वक्त बात करने लग जाएं तो वो क्या कहेंगे, भाई एक एक बात करो यार, मुझे सुनने तो दो। अब एक इंसान अपनी जिंदगी में बैक वक्त दो लोगों की बात को सुन नहीं सकता, बर्दाश्त नहीं कर सकता, समझ नहीं सकता, वो मरने के बाद अगर उसके मजार के इर्द गिर्द सैकड़ों लोग बैक वक्त हाथ उठाकर मांगे तो वो क्या खाक सुनेगा और क्या खाक समझेगा। तो गोया मेरे भाइयों, एक छोटा सा वाकिया है, वाकिया सही है गलत है मुझे इसका कोई इल्म नहीं है, मैं बात को सिर्फ समझाने के लिए बता रहा हूं, इसकी कोई मुझसे आकर दलील ना मांगे कि यह वाकिया कौन सी किताब में। एक बुजुर्ग थे, उनके पास एक खातून आती है और खातून आकर कहती है, हजरत, रोने लगती है खूब जोर जोर से। कहा, बीबी क्या बात है। कहा, मेरा शौहर दूसरी शादी करना चाहता है इसलिए मैं रो रही हूं। कहा, इसमें हर्ज क्या है, तुम्हारे शौहर को इस्लाम ने इजाजत दी है, गुंजाइश रखी है कि तुम्हारे अलावा वो 3 और शादियां कर सकता है, अगर वो करना चाहता है तो तुम क्यों रुकावट बनती हो। वो रोते रोते कहती है कि हजरत, अगर इस्लाम मुझे इजाजत देता तो मैं अपने चेहरे से अपना ये निकाब हटाकर आपको दिखाती कि जिसके पास मुझ जैसी खूबसूरत और सेहतमंद बीवी हो उसको दूसरी शादी करने की क्या जरूरत। ये सुनना था कि हजरत बेहोश होकर गिर गए, पानी छिड़क कर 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 उन्हें बेदार किया गया। बोला, हजरत हुआ क्या आपको। कहा, इस बंदी ने मेरी आंख खोल दिया। कहा, वो कैसे। कहा, उसको ये
घमंड है, ये नाज है कि जिसके पास मुझ जैसी खूबसूरत और सेहतमंद बीवी हो उसको दूसरी शादी करने की जरूरत क्या है। मेरा रब कहता है जिसके पास मुझ जैसा रब हो उसको इन दरबारों पर, इन मजारों पर जलील होने की जरूरत क्या है। जो रब 24 घंटे अपने बंदे को आवाज देकर पुकारता हो, बंदे मांग, मुझसे मांग, मैं तेरी जरूरत पूरा करने वाला हूं, मैं तुझे तेरी जरूरत पूरी करता हूं, तो ऐसे रब को छोड़कर हम दर दर की ठोकरें खाते हैं, उनसे मांगने की जरूरत क्या है। क्या है मेरे रब के अंदर कोई ऐब? पूरी दुनिया हदीस कुदसी में अल्लाह तबारक व तआला फरमाता है इन अव्वलकुम व आखिरकुम व जिन्नकुम व इंसकुम, तुम्हारा पहला आदमी आदम, तुम्हारा आखिरी आदमी सारे जिन्नात, सारे इंसान एक सरजमीन पर खड़े हो जाएं और सब के सब बैक वक्त मुझसे मांगे और मैं हर एक की मुराद उसकी मांग को पूरी करूं, तो अल्लाह कहता है मेरे खजाने में इतनी कमी भी नहीं वाकई होगी जितना समंदर के अंदर अगर सुई को डुबो देकर बाहर निकालने से समंदर का पानी कम होता है। अजीब बात, फलां से क्यों नहीं मांगते, उनसे नहीं मांगने वाला गुस्ताख, जरूरत क्या है? मेरे रब में कोई कमी हो, कोई खलल हो, ऐब है, उसके अंदर कोई नक्स है तो बताओ। और हम ही को इल्जाम दे रहे हैं कि ये यहूदियों की तरह आधी बात मानते हैं आधी बात नहीं मानते। सहाबाए किराम रिज़वानुल्लाह अलैहिम अजमईन के ज़माने में कई परेशानियाँ आईं, कई मुसीबतें आईं, बल्कि खुदा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के इंतकाल के बाद एक तरफ ज़कात देने से इनकार करने वाले लोग, एक तरफ मुर्तद होने वाले लोग, तीसरी तरफ और एक लश्कर, सब मदीने के इर्द गिर्द हमला बोलने के लिए खड़ा है। हज़रत अबू बकर सिद्दीक रज़ियल्लाहु ताला अन्हु ने उस वक्त में क्या कहा, कहा मन का न याबुदु मुहम्मदन फइन्न मुहम्मदन कद मात, जो मुहम्मद की इबादत करता था वो जान ले कि मुहम्मद मर चुके हैं। वमन का न याबुदुल्लाह फइन्न अल्लाह हय्युन ला यमूत, जो अल्लाह की इबादत करता था, जो अल्लाह की इबादत करने वाला है वो जान ले कि अल्लाह जिंदा है, उस पर कभी मौत नहीं आने वाली। ये मेरे रब की शान है, जिसके पास ये रब हो उसको फिर तिनकों की जरूरत क्यों। और वो रब, फिर उस जुमले को दोहराइए, जब वो रब कहता है कि ऐ बंदे दिन में बार बार मुझसे कह इय्याक नअबुदु, मैं तेरी ही इबादत करता हूं, व इय्याक नस्तईन, और तुझसे ही मदद मांगता हूं, तो मेरे और आपका फर्ज बनता है कि हम अरे गैरे न तू खैरे लोगों को छोड़कर अकेले एक अल्लाह के सामने अपनी बात को रखे। हाँ, दुनियावी एतबार से जैसे कि मैंने बहुत वाज़े अंदाज में आपके सामने बात रखी, हम में का कोई शख्स अकेला कुछ नहीं है, हर एक दूसरे की मदद के साथ जीता है। मेरे गाड़ी में हवा निकल जाए तो मुझे जाना पड़ेगा, हवा भरने के लिए किसी और के पास जाना पड़ेगा, ऑयल चेंज करने के लिए किसी के पास जाना पड़ेगा, ब्रेक नहीं लग रहे हो तो मैकेनिक के पास जाना पड़ेगा, लाइट काम नहीं कर रही तो इलेक्ट्रिशियन के पास जाना पड़ेगा। ये जरूरियातें जिंदगी हैं, इसमें अल्लाह ने ये निजाम ही एक चैन रखी है ताकि मेरी रोजी रोटी चले, आपकी रोजी रोटी चले, तीसरे चौथे पांचवे की रोजी रोटी चले, इसी बुनियाद पर चलती है। उसमें और इसमें फर्क कीजिए। आए फिर से उन तीन जुमलों को याद रखें जिससे अल्लाह ताला के मांगने और न मांगने की बात होती है, कौन सी चीज गैरुल्लाह से मांगी जा सकती है और कब कैसे, उसकी बुनियादी शराइत तीन है। पहला ये कि जिससे हम मदद मांग रहे हैं वो जिंदा हो,
दूसरा ये कि वो सामने हो या सामने होने के हुक्म में हो, तीसरा ये कि जो चीज मेरी जरूरत की है वो दे सकता हो तो मुझे उससे जरूरत जरूर मदद मांगनी चाहिए, उसके बगैर कोई चारा नहीं। इन सब के बावजूद अगर फिर भी मुझ पर कोई मुसीबत छोटी या बड़ी आए तो सबसे पहले मदद अल्लाह ही से मांगनी चाहिए। मैं बाहर निकलूं पता चले कि मेरी गाड़ी पंचर है तो सबसे पहले मैं अल्लाह से मदद मांगूं, फिर उसके बाद मैं असबाब तलाश करूं कि किसके पास जाना है, किससे मदद लेनी है, किससे गाड़ी का मेरा पंचर ठीक करना है। लेकिन पहला जुमला, पहली सोच, पहली मदद तो अल्लाह ही से मांगनी है। बीमार हो जाऊं तो सबसे पहले मैं अल्लाह ही से शिफा मांगू, अल्लाह ही शिफा देने वाला है, लेकिन उसका हुक्म यह है कि मैं असबाब को इख्तियार करूं, लिहाजा असबाब को इख्तियार करने के लिए मुझे डॉक्टर के पास जाना होगा, उससे अपनी तशखीस अपनी बीमारी मालूम करना होगा, जो इलाज जो दवा वो सजेस्ट करे उसको मुझे खाना होगा, जो परहेज करने के लिए कहा वो परहेज करना होगा। इस मदद की बुनियाद पर मैं अपने आगे की जिंदगी सुधार सकता हूं, सही रुख पर ले चल सकता हूं। अल्लाह ताला मुझे और आपको कहने और सुनने से ज्यादा अमल की तौफीक अता फरमाए। अल्लाह ताला मुझे और आपको अपने दर का भिखारी बनाए। अल्लाह जिंदगी में कभी हमें वो नौबत ना आए कि हम किसी के यहाँ दर दर की ठोकरें खाएं, और अल्लाह तबारक व ताला जब तक जिंदा रखे हमें इस्लाम पर ईमान पर कलमे तौहीद पर रखे, उसी एक ज़ात से मांगने वाला बनाए रखे। आमीन। अकूल कौली हाज़ा व अस्तग़फिरुल्लाह ली व लकुम व लिसाइरिल मुस्लिमीन मिन कुल्ली ज़म्बिन फ़स्तग़फिरू इन्नहू हुवल ग़फ़ूरुर रहीम।